हेलो गाइज, आप लोग के बीच फिर से एक अनबॉक्सिंग करने के लिए नया मोबाइल लाए हैं। ये फिर से वही Vivo T4 Pro है। ये ब्लू कलर का है। देखिए, और आपको अच्छा लगेगा तो कमेंट कीजिएगा। ऐसे और बहुत सारे मोबाइल आपको अनबॉक्सिंग बर्थडे दिखाते रहेंगे। ये ऑफिस के बाहर का है पार्सल डॉ। देख लीजिए, मोबाइल इसका बहुत अच्छा लुक है। एक से बहुत अच्छा है मोबाइल तो देखने में। देख लीजिए, मोबाइल को एकदम कंडीशन बहुत तगड़ा है। आप लोग भी खरीद सकते हैं।